اسلام علیکم جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا جی, سنیک ان دا پائتھن شیڈو چینل جانس خوش آمدید جناب. والا آج ڈے 12. اچھا جی, پائتھن ابسلیوٹ بگنر سیریز کے اندر, ٹھیک ہے جی, آج ہم پڑھیں گے ڈکشنریز پارٹ 2. اس کے اندر کیا ہے جی, اس کے اندر تین چیزیں جسٹ پڑھیں گے جو ڈکشنریز کی ماری جاتی تھی, ٹھیک ہے, جو بیسک کنسیپٹ ڈکشنریز کے اندر آتی ہیں تین چیزیں, ان کے اندر جو ہے ایڈیٹر پہ لکھی ہوئی ہیں, چیک کر لیتے ہیں. ایک تو پڑھیں گے یار یہ سورٹیڈ اور سارٹ اور سارٹیڈ فنکشن میں کیا فرق ہے, ٹھیک ہے. یہ دونوں کے دونوں لسٹ کے, ان میں سے ایک لسٹ کا میتھڈ فنکشن ہے, ٹھیک ہے, اور ایک جو ہے جنرل فنکشن ہے, ٹھیک ہے, بلٹ ان فنکشن ہے پائتھن کا, ٹھیک ہے. وہ ڈکشنری کے لیے بھی یوز ہوتا ہے, لسٹ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. جو سارٹ ہے نا, ایس او آر ٹی, یہ جو فنکشن, یہ لسٹ کا فنکشن ہے, ٹھیک ہے, یہ ڈکشنری کا فنکشن نہیں ہے, ٹھیک ہو گیا. نہ ہی ہم اسے ڈکشنری کو سارٹ کر سکتے ہیں, پر جو سارٹیڈ فنکشن ہے نا, یہ والا جو پائتھن کا بلٹ ان فنکشن ہوتا ہے, اسے ہم ڈکشنری کو اور لسٹ کو دونوں کو سارٹ کر سکتے ہیں. ایک چیز, اور یہ اس کو چھوڑو, اس سے کچھ خاص فرق نہیں ہوتا, سیم چیزیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. میتھڈ اس لیے بولتے ہیں کیونکہ وہ جب بھی کوئی فنکشن کلاس کے اندر لکھ دیتے ہیں, ڈیفائن کرتے ہیں فنکشن کو, وہ میتھڈ بن جاتا ہے, میتھڈ بن جاتا ہے. اور ود آؤٹ کلاس, مطلب جیسے عام لکھتے ہیں تو وہ فنکشن ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی, اور کوئی اتنا خاص فرق نہیں, ٹھیک ہے. فنکشن جب بھی کال کرنا ہے وہ انڈیپینڈنٹ کال ہوگا اس کے نیم کے ساتھ, اور جب بھی میتھڈ کال کرنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے, تو میتھڈ جو ہوتا ہے وہ کلاس کے انسٹنس کے ساتھ کال ہوتا ہے, ٹھیک ہے. کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب والا کہ جو فنکشن ہوتا ہے وہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی ویلیو ریٹرن کرے گا, جبکہ میتھڈ کی مرضی ہوتی ہے اور ریٹرن کرے یا نہ کرے. یہ اس میں مجھے کوئی ڈاؤٹ ہے اس بات پہ, ٹھیک ہے, پر مجھے لگتا ہے بات ٹھیک ہوئی کافی حد تک, ٹھیک ہے نا. تو یہ ہو گیا جناب والا, یہ کیا تھا, میتھڈ ورسز فنکشن میں کیا فرق ہے, یہ ہوگا, ٹھیک ہے. اب جو مین کنسیپٹ جو آج پڑھنا ہے وہ لسٹ آف ڈکشنریز ورسز لسٹ ان سائڈ ڈکشنری, ایک ہی ٹاپک ہے, ٹھیک ہے. یہ کافی مزیدار اور کمپلیکس ٹاپک ہے, ٹھیک ہے. اس کو سمجھنا, اس کا فلو سمجھنا کیسے ہے, ٹھیک ہے. تو اسٹارٹ کرتے ہیں, پہلے اس کو سارٹ اور چیک کر لیتے ہیں. ایک ڈکشنری لیتے ہیں, سب سے پہلے ڈکشنری پڑھ رہے ہیں, ڈکشنری لیتے ہیں, ڈی کے نیم سے اس کو بنا لیا ہے, اور یہاں پہ ایک میں ڈکشنری بنا لیتا ہوں, اس کی ویلیو رکھتا ہوں ہیز ون, اینڈ میں اسے کاپی کرتا ہوں, ایک منٹ, میں اسے کاپی کرتا ہوں, ٹھیک ہے جی. اچھا جی, اور یہ لو ریس, اینڈ یہ ہو گیا بیس, اینڈ واٹ ایور جو بھی رکھنا آپ کو دل کرتا ہے, کیس کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا یہ ڈکشنری ہو گیا, اب ڈکشنری میں کرتے ہیں کیا جی, سب سے پہلے تو اس کو سارٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب جو ہے یہ سارٹیڈ نہیں ہے, تو میں لکھتا ہوں ڈی ڈاٹ سارٹ, ٹھیک ہے. اور اگر سارٹیڈ لکھو, اب یہ جو سارٹیڈ ہے یہ بلٹ ان فنکشن ہے, اسے ایسے یوز نہیں کرتے, میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں, ٹھیک ہے. ان میں اور اس میں ایک بڑا کمال کا ڈفرینس ہے, وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. سارٹ اور سارٹیڈ میں کیا فنکشن ہوتا ہے, ڈفرینس کیا ہے. اور اس نے مجھے ایک ایرر دے دیا ہے کہ ڈکٹ بریک ہیز نو ایٹریبیوٹ سارٹیڈ, کیونکہ میں جیسے آپ کو بتایا کہ سارٹیڈ یہ ہے پائتھن کا بلٹ ان فنکشن ہوتا ہے, ڈکشنری کا کوئی فنکشن نہیں ہے بلٹ ان, ٹھیک ہو گیا نا. تو اسے ایسے یوز نہیں کر سکتے ہم لوگ, اسے ایسے یوز کریں گے سارٹیڈ ڈی, یہ ڈکشنری کے اندر پاس کر دیں گے. اب یہ اس ڈکشنری کو کیا کرے گا, یہ سارٹ کر دے گا, کیونکہ وہ پائتھن کا بلٹ ان فنکشن تھا, اس نے اس کی کی وائز, ٹھیک ہے, کی کے لحاظ سے اس ڈکشنری کو سارٹ کر دیا, ٹھیک ہو گیا. اگر آپ ویلیو وائز چاہتے ہو تو ویلیو وائز بھی کر سکتے ہو, تو پھر آپ ڈی ڈاٹ ویلیوز کر دو, اور یہ فنکشن ہوتا ہے اس لیے فنکشن کر دو. میں اس کو چینج کر دیتا ہوں, میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں ٹو, اور یہاں پہ لکھ دیتا ہوں زیرو. تو اب یہ سارٹ کر کے دکھائے گا مجھے کہ سارٹ کیسے کرتے ہیں. اسے مجھے کر دیا ہے جسٹ ویلیو 0112, ٹھیک ہے, جو میری ویلیو تھی اس نے وہ اس کے مطابق سارٹ کر دیا, اس ڈکشنری کی ویلیوز کو سارٹ کر دیا. اگر وہ انٹیجر ہے تو انٹیجر کے حساب سے کر دے گا, اگر وہ سٹرنگز ہیں تو ان کا جو فرسٹ کریکٹر ہوتا ہے اس کے مطابق وہ سارٹ کر دیتا ہے, ٹھیک ہے. یہ تو ہوگی سارٹنگ جو ہوتی ہے ڈکشنریز. ڈکشنری کے اندر سارٹ فنکشن نہیں ہوتا, جو کہ لسٹ کے اندر ہوتا ہے. میں شاید لسٹ میں ہم نے کیا بھی ہو, پر آپ کو پھر بھی بتا دیتا ہوں کیسے. ایک لسٹ بنا لیتے ہیں, لسٹ از اکول ٹو, اور اس میں رکھ لیتے ہیں ویلیو 10 کر کے رکھ لیتے ہیں. چلیں جی, یہ ویلیو جو ہے ڈس آرڈر ہے, ٹھیک ہے. اب اس کو کیا کرتے ہیں جی, لسٹ ڈاٹ ایس او آر ٹی سارٹ فنکشن کو کال کر لیتے ہیں. اس کے بعد کیا کرتے ہیں جی, پرنٹ کرتے ہیں لسٹ کو, ٹھیک ہے جی. تو اب کیا ہے جی, اس کو چیک کرتے ہیں کیا آنسر آتا ہے. اس نے مجھے جو لسٹ تھی یہ والی نیچے والی 01134552 یہ پرنٹ کر دی ہے, میں اسے کمانڈ کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے. تو بات چیک کرتے ہیں ایک بار,
ये लिस्ट मुझे है, इसका ऑर्डर भी मिल गया, ठीक है। असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर आपने पढ़े होंगे ना, ये ऑर्डर्स होते हैं दो तरह के, मतलब हाई टू लो या लो टू हाई, ठीक है। तो उसने मुझे सॉर्ट, ये लिस्ट जो सॉर्ट कर दी थी, ठीक है। अब ये लिस्ट का बिल्ट इन फंक्शन है, आप यूज़ कर सकते हो लिस्ट डॉट सॉर्ट, ठीक है। अब ये डिक्शनरी के अंदर ये बिल्ट इन फंक्शन नहीं है, ठीक है। अब उसमें हमने पढ़ा था कि पाइथन का बिल्ट इन फंक्शन होता है सॉर्टेड फंक्शन, ठीक है। तो अब इसके अंदर भी आप सॉर्टेड वो लगा सकते हो, तो इनमें फ़र्क फिर क्या है वो भी बताता हूँ अभी, ठीक है। और लिस्ट लिखता हूँ LST एंड इसे प्रिंट कर लेता हूँ, एंड प्रिंट कर लेते हैं इसे। अच्छा जी, अब इसमें फ़र्क देखो, ये सेम टू सेम कंडीशन प्रिंट चीज़ प्रिंट करेगा, सेम टू सेम ऊपर वाली है, ठीक है जी। मतलब सॉर्ट का और सॉर्टेड का सेम फंक्शन है कह सकते हो, नहीं। जो सॉर्ट होता है ये क्या करता है जनाबी वाला, ये आपकी रीजनल लिस्ट को सॉर्ट कर देता है, ठीक हो गया। जो सॉर्टेड फंक्शन होता है ये रीजनल लिस्ट को सॉर्टेड नहीं करता, सॉर्ट नहीं करता, उसकी कॉपी बनाता है, उसे सॉर्ट करता है। मैं आपको इसको चेक करवाता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। और ये लो, अब आपको पता चलेगा कि इनमें क्या डिफरेंस है। जो वेरी फर्स्ट चीज़ें प्रिंट हमारी होगी, फर्स्ट ये वाली लाइन, लाइन नंबर 12, ये क्या हो गया जी, ये इस लिस्ट की कॉपी बनेगी, वो उसको लॉस्ट सॉर्ट करेगा, और जो ओरिजिनल लिस्ट है मेरे पास वो सेम डिसऑर्डर में ही रहेगी, ठीक है। अभी चेक कर लेते हैं इसे, देखो जी ये जो कॉपी थी हमारी लिस्ट की वो सॉर्ट हो चुकी है, और ये जो नीचे वाली है 3, 4, 5, 52 एंड 10, ये जो थी उसकी ओरिजिनल लिस्ट थी वैसे शो कर दी है, ठीक है। अब यही फ़र्क इसमें मेन होता है सॉर्ट और सॉर्टेड में, कि जो सॉर्ट होता है वो ओरिजिनल स्ट्रिंग को सॉर्ट कर देता है, ठीक है, और जो कि सिर्फ उसे लिस्ट के अंदर बिल्ट इन मेथड है, और जो सॉर्टेड होता है वो ओरिजिनल लिस्ट की या डिक्शनरी की कॉपी बनाता है, ठीक है। और फिर जिस चीज़ को यूज़ करोगे उसकी कॉपी बनाएगा, ओरिजिनल चीज़ को नहीं छेड़ेगा, ठीक है, ये फ़र्क होता है। अच्छा, उसके बाद आखिरी टॉपिक हमारा, ठीक है, वो क्या है, लिस्ट इन लिस्ट ऑफ डिक्शनरीज एंड डिक्शनरीज इन साइड लिस्ट में क्या फ़र्क है। अच्छा, क्या करते हैं जी, अब हम एक लिस्ट बनाते हैं, लिस्ट बनाते हैं जनाबे वाला, इसके अंदर कुछ वैल्यूज़ रख देते हैं। क्या लिस्ट के अंदर डिक्शनरीज आ सकती हैं? एक्जैक्टली आ सकती हैं, क्यों नहीं आ सकती। मैं रख देता हूँ वही डिक्शनरी ऊपर से उठा लेते हैं, थोड़ा टाइम बच जाएगा। अगर आप ऐसे नहीं चाहते तो एक और भी दिक्कत है, आप डिक्शनरी की पूरे पूरे वेरिएबल रख दो, आपके लिए आसान होगा, ठीक है। और मैं ऐसे ही कॉपी करके नीचे पेस्ट कर लेता हूँ, एक और कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं इनकी वैल्यू डी ए एंड एफ, ये वेरिएबल चेंज कर देता हूँ, दूसरी चीज़ आके वैल्यू चेंज करूँ या रहने दो, कर देता हूँ यार, मैं कन्फ्यूज़न हो गया। लैस और ये वाज, ठीक है, हम सिर्फ फर्स्ट वैल्यू चेक कर लेंगे, बाकी छोड़ो। और ये भी चेंज कर देता हूँ 3, और ये 4 कर देता हूँ, ठीक है। ये तीन डिक्शनरीज आ गई हैं, तो मैं इसे लिस्ट के अंदर इन्हें स्टोर करवा लेता हूँ, ठीक है। मैं कहता हूँ जी मेरे पास है डी, मेरे पास एक है जी डी ई एफ। अब ये तीन डिक्शनरीज मेरे पास एक लिस्ट के अंदर हैं, इसे बोलते हैं लिस्ट ऑफ डिक्शनरीज, ठीक है। और मैं इसे प्रिंट करवाता हूँ, ठीक है, LST को, तो क्या प्रिंट होता है, एक चीज़। दूसरी चीज़, इसकी डेटा टाइप क्या होगी, टाइप टाइप ऑफ लिस्ट। अच्छा, दो चीज़ें क्या होगी, ज़ाहिर बात लिस्ट है तो टाइप लिस्ट होनी चाहिए, ठीक है। क्लास लिस्ट है क्योंकि लिस्ट है, उसने टाइप लिस्ट उठा दी है, बाकी ये तीन डिक्शनरी उसके अंदर थी उसने प्रिंट कर दी है, ठीक है। अच्छा, हमें लास्ट में एक पढ़ा था प्रिटी प्रिंटिंग की कहानी पढ़ी थी, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं इम्पोर्ट पी प्रिंट, ठीक है। तो अब यहाँ पे लिख के देखते हैं यार, क्या वाकई ये इधर पी प्रिंट डॉट पी पी प्रिंट। अच्छा, यहाँ पे ठीक है, तो देखते हैं कि ये कैसे प्रिंट करता है। उसने क्या किया कि एक ऑर्डर के साथ, अब हमें पता चल गया इसके अंदर तीन डिक्शनरीज हैं, 1, 2, 3, ये तीनों लिस्ट के मेंबर हैं। लिस्ट को फ़र्क नहीं पड़ता उसके अंदर क्या वैल्यूज रखी हुई हैं, क्योंकि लिस्ट की हमेशा इंडेक्सिंग से उसके एलिमेंट्स को कॉल करते हैं, तो मैटर नहीं करता। फर्स्ट उसका एलिमेंट है, उसकी इंडेक्स 0 है, 1 है, और ये वाली जो है 2 है, ठीक हो गया। अच्छा, ये चीज़ होगी, इसे बोलते हैं जी लिस्ट ऑफ डिक्शनरीज। अब इसके अंदर क्या करना है, मुझे कुछ स्पेसिफिक वैल्यू चाहिए। मैं कहता हूँ जनाबे वाला, जो इसके अंदर लूप लगाता हूँ, लूप छोड़ो, पहले वैल्यू कट करना सीखते हैं कैसे करनी है। मैं कहता हूँ इफ़, मैं कहता हूँ मुझे प्रिंट करके दो, क्या प्रिंट चाहिए मुझे, लिस्ट ऑफ, अब कौन सी लिस्ट चाहिए, सबसे पहली बात तो ये मुझे चाहिए 0 इंडेक्स वाली, वो मिल गई।
अब मैं उसे क्या करता हूँ, आपकी आसानी के लिए डायरेक्ट नहीं करता, एक चीज़ एक स्टेप कर लेता हूँ। अब मैं आप लिख देता हूँ जी, नहीं जी भी लिखता हूँ, लिखता हूँ न्यू डिक्ट। अच्छा लिस्ट ऑफ, मैं कहता हूँ मुझे ज़ीरो चाहिए, और वो जो न्यू इस वेरिएबल न्यू डिक्ट वेरिएबल इसके अंदर स्टोर करवा दे। लिस्ट ऑफ ज़ीरो पे क्या पड़ी हुई है, डिक्शनरी पड़ी हुई है, ठीक है। अब मेरे पास न्यू डिक्ट वेरिएबल के अंदर क्या आएगी, डिक्शनरी आएगी, और डिक्शनरी से हम चीज़ें कैसे गेट करते हैं, मतलब एक्सेस करते हैं, वो सिंपली सी बात है। आप लिखो प्रिंट और न्यू डिक्शनरी ऑफ की, बताओ कौन क्या वाली चाहिए आपको। मैं चाहता हूँ मुझे चाहिए बी एस वाली चाहिए, बी एस की वैल्यू चाहिए, तो ठीक है भाई उससे कोई मसला नहीं है, वो दे देगा। ये इसका था फ्लो, उसने मुझे वन टर्न कर दिया आंसर में, ठीक है। ये तो इसका इसका फ्लो, मतलब ये चलता है, डिक्शनरीज कैसे चलती हैं, लिस्ट के अंदर से डिक्शनरी गेट करनी हो तो कैसे करते हैं, लूप के साथ कैसे करनी है, या जिसको फ्लो समझ आ गई वो सब कुछ कर सकता है, ठीक है। अच्छा जी आज करते हैं जी फ्लो के साथ, मैं कहता हूँ जी फॉर आई इन, मैं कहता हूँ ये लिस्ट के अंदर जाओ। अब करो क्या, हर बार एक न्यू डिक्शनरी है उसके अंदर वेरिएबल स्टोर करो, और उसके बाद क्या है जी, मुझे उस डिक्शनरी की है कौन सी वाली चाहिए, मैं यूज़र से ले सकता हूँ अगर आप नहीं लेना चाहते तो। वैल्यू नेम की नेम, सॉरी सोच रहा हूँ कि नेमिंग जो है यूज़फुल मतलब बेनिफिशियल करूँ, को सबका फ़ायदा हो। लिया मैं लेता हूँ इनपुट एंटर की नेम विच यू एक्सेस, एंटर की नेम विच छोटा कर लेते हैं इट्स वैल्यू, ठीक है वैल्यू। अच्छा जी तो वो की नेम आ जाएगा, की नेम आप यहाँ पे पास कर दो इसकी जगह पे, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो वो आपको प्रिंट कर देगा, ये लूप चलता रहेगा। अब या फिर यहाँ पे ये भी ना करो, आप ये करो। अच्छा अब बताएगा क्या होगा, फॉर आई इन लिस्ट, अब आई क्या है, न्यू डिक्शनरी आई के अंदर क्या आएगी, डिक्ट आएगी। तो फिर आपको ये वेरिएबल ये बना लो तो मर्जी है, नहीं ज़रूरत नहीं है इसकी। तो आप यहाँ पे एक मिनट आई ऑफ करो, ठीक है जी आई ऑफ की नेम। अच्छा जी अब देखते हैं इसमें क्या क्या एरर्स आते हैं, मेरी तो बड़ी एरर कोई नहीं आएगा, अगर आएंगे तो वेल एंड गुड ही है। अच्छा जी एंटर की नेम टू एक्सेस इट्स वैल्यू, मैं कर देता हूँ बैस, उसे मुझे वन प्रिंट कर दिया, ठीक है, क्योंकि उसकी वैल्यू वन थी, ये देखो उसकी वैल्यू थी वन, मैं वैल्यू यहाँ पे चेंज कर देता हूँ, फाइव कर देता हूँ, ठीक है। तो अब देखो मुझे वो फाइव प्रिंट करेगा या वन प्रिंट करेगा, अभी चेक कर लेते हैं। उसे मुझे फिर भी वन प्रिंट किया है, उसकी वजह क्या है मैं बताता हूँ। अब इसका फ्लो समझना इस कोड का, ठीक है। मैं इसको कर देता हूँ फोर और इसको कर देता हूँ थ्री, एंड अब इसको रन करता हूँ, फिर फ्लो बताता हूँ क्या है। बस मुझे रिटर्न हुआ है फाइव, जो कि वेरी फर्स्ट वैल्यू थी, लास्ट टाइम प्रोग्राम सेव नहीं हुआ। तो अब इसकी फ्लो चेक करते हैं। अच्छा जी मैं सबसे पहले एक लिस्ट बनाई जिसके अंदर तीन डिक्शनरीज थी, और तीनों की वैल्यूज जो भी थी की वैल्यू पेयर थी, ठीक है। फोर आई इन लिस्ट, सबसे पहले इसके अंदर क्या आएगी जी, डी वाली जो डिक्शनरी है, ये वाली जो डिक्शनरी है आई के अंदर आ गई, ठीक हो गया। मैं इनपुट ली और आई ऑफ की नेम, की नेम दिया उस डिक्शनरी के अंदर कौन सा था, ठीक है। तो उसने मुझे बताया कि जनाबे वाला इसके अंदर जो नेम था वो था बी एस, मैंने यहाँ पे सर्च किया, उसने प्रिंट कर दी वैल्यू, ठीक है। फिर क्या हुआ सेकंड टाइम, क्या हुआ लूप तो तीन मरतबा चलेगा, तो वैल्यू उसने एक प्रिंट की है, ये क्या मसला है, ये भी चेक कर लेते हैं। एक मिनट, हाँ ठीक हो गया। अच्छा जी ये प्रोग्राम जो है मैं आपको दोबारा चला के दिखाता हूँ, उससे पहले ठीक है जी। अच्छा अब वेरी फर्स्ट वैल्यू तो उसकी जीरो इंडेक्स पे जो थी लिस्ट और डिक्शनरी थी वो डी आई के अंदर आ गई, ठीक हो गया। इनपुट ली उसने उसकी वैल्यू प्रिंट कर दी, ठीक है। फिर अब क्या था, अब ई जो डिक्शनरी थी वो लिस्ट आई के अंदर आ गई, क्योंकि ये लिस्ट के अंदर डिक्शनरी है ना वन इंडेक्स पे, आई के अंदर आ गई, इनपुट ली और वो प्रिंट कर दी। इसलिए एफ, ठीक है। अब इसको चलाते हैं, फ्लो समझ लगी है। हर बार एक एक डिक्शनरी पूरी की पूरी इस वेरिएबल के अंदर आ जाएगी, अब ये वेरिएबल डिक्शनरी बन जाएगी, इसकी रिटर्न टाइप जो होगी, डेटा टाइप जो होगी, रिटर्न टाइप कह रहा हूँ सॉरी, जो डेटा टाइप होगी ना आई की वो क्लास डिक्शनरी होगी।
तो आपको बाकी से तो चीज़ें आपको पता है, आम सी चीज़ें, ठीक है। तो अब इसको चेक करके दिखाते हैं, ये 3 मरतबा, ये लूप 3 मरतबा तक चलेगा, ये लूप 3 बार चलेगा, ठीक है। लूप 3 तक जाएगा, उसके बाद स्टॉप कर जाएगा। तो मैं अब लिखता हूँ जनाबे वाला पाइथन, और ये मुझे कह रहा है वैल्यू एंटर करो। मैं लिख देता हूँ बैस, उसने मुझे 5 प्रिंट किया। मैं फिर लिखता हूँ बैस, अब क्या प्रिंट कर रहा है 4। मैं फिर लिखता हूँ बैस, अब क्या प्रिंट कर रहा है 3। अब उसके बाद उसने मुझसे मांगा ही नहीं है इनपुट, वो लूप टर्मिनेट कर गया, क्योंकि लूप में चला था 3 बार। फ्लो समझ लगी है, ये 3 बार चल चुका है लूप। अच्छा, ये तो होगी लिस्ट ऑफ डिक्शनरीज, ठीक है, बहुत ही आसान थी। अब चेक करते हैं डिक्शनरीज इनसाइड। हाँ, एक और चीज़ पढ़नी थी यार, वो भी लिख लेते हैं यहाँ पे, डिक्शनरीज इनसाइड डिक्शनरीज, ये क्या होती है, ये भी चेक करते हैं, बड़ी कमाल की चीज़ है। डिक्शनरीज इनसाइड डिक्शनरीज, ठीक है जी, ये हमारा लास्ट टॉपिक, इसके बाद ये टॉपिक होगा। अब चेक करते हैं कि लिस्ट के अंदर डिक्शनरीज, ये तो हम पढ़ चुके हैं। अब डिक्शनरी के अंदर लिस्ट ये क्या चीज़ है, ये चेक करते हैं। मैं इसको यहाँ पे स्टॉप करता हूँ, ठीक है, अब उसको रिकमेंड करता हूँ। अब क्या करते हैं, मैं एक डिक्शनरी बनाता हूँ, डिक्शनरी बनाता हूँ जी, ठीक है। उसकी वैल्यू रखता हूँ नेम, ठीक है, मैं लिख देता हूँ अली, ठीक है। तो उसके बाद सेकंड चीज़ जो मैं लिखता हूँ, और मैं कहता हूँ जी इस तरह करो आप, ताकि आपको समझ भी आए। सेकंड चीज़ कहता हूँ फ्लेवर, VOU और शायद यही स्पेलिंग है, फ्लेवर। अब हो सकता है कि अली को डिफरेंट फ्लेवर पसंद हो, डिफरेंट चीज़ों के। अब मेरे पास मल्टीपल फ्लेवर्स हैं, अब मैं चाहता हूँ कि इसको, इस जो कि ये फ्लेवर, इसको डिफरेंट वैल्यू साइन करूँ। और तेरी ये भी लोगी, अच्छा डिफरेंट वैल्यू साइन करूँ इसे, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसकी वैल्यू की जगह एक लिस्ट पास कर देते हैं, जिसके अंदर डिफरेंट फ्लेवर रख देते हैं। फर्स्ट फ्लेवर रख देते हैं जनाबे वाला कुछ भी, फ्लेवर कौन कौन से होते हैं, फ्लेवर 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 या फ्लेवर पता नहीं कौन से होते हैं, मैं फ्रूट्स के नेम लिख देता हूँ, मुझे तब एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा। और ये वैसे फ्लेवर नहीं होते, ये फ्रूट्स लिख लेते हैं यार, फ्लेवर मुझे अब जहन में कोई नहीं आ रहा, फ्रूट्स, ठीक है, फ्रूट। अच्छा जी, एप्पल, ऑरेंज एंड और क्या होता है जी, बनाना, और क्या होता है, बस इतना ही, ठीक है। अच्छा, ये उसकी लिए होगी डिक्शनरी, ठीक है। बाकी उसकी एज कर लो आप, एज एज उसकी कर लो 23। ये आपकी डिक्शनरी होगी, जिसके अंदर मल्टीपल, एक की के मल्टीपल वैल्यूज़ हैं, एक की के कॉरस्पॉन्डिंग मल्टीपल वैल्यूज़ हैं, तो ठीक है। इसे बोलते हैं जी डिक्शनरीज हैज़ लिस्ट, लिस्ट इज इनसाइड डिक्शनरीज, ठीक है। तो अब क्या है, मैं चाहता हूँ ये डिक्शनरी को एक्सेस करना सिंपल तरीका है, आप वही करो, डी ऑफ की बताओ, मैं फ्रूट लिख देता हूँ, इसे प्रिंट करता हूँ सबसे पहले। तो अब उसने मुझे कहा एज 23, एक एरर आया जी, क्या है, इनवैलिड सिंटैक्स, ये सिंटैक्स आप ऐसे नहीं लिख सकते, कोई लिखने में गलती होगी हमसे, ठीक है। तो इसके बाद जनाबे वाला कोमा लगाना है, और अब ठीक है, हाँ अब चेक करते हैं। ये उसने मुझे जो है उस की के कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू जो कि एक लिस्ट थी वो मुझे प्रिंट कर दी है। मैं इसमें से कुछ चीज़ गेट करना चाहता हूँ, तो मेरी अपनी मर्ज़ी है, सिंपल तरीका है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे वेरिएबल को बना लो, मैं बना लेता हूँ न्यू लिस्ट, क्योंकि अब जो वहाँ से मुझे रिटर्न होनी है इस की के कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू, इस की के कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू मुझे मिलनी है, वो एक लिस्ट है, तो मुझे पता है वो लिस्ट ही बननी है, ठीक है। तो मैं अब लिस्ट में कैसी चीज़ें एक्सेस करते हैं, थ्रू इंडेक्सिंग, तो वो कर लेता हूँ सिंपली, न्यू लिस्ट ऑफ, मुझे चाहिए इसका एप्पल चाहिए, तो मैं एप्पल लिखता हूँ और प्रिंट कर लेता हूँ, इसमें कोई मुश्किल बात तो है नहीं, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे एप्पल ही मिलेगा, पक्की बात है, वाह एरर आ गया, डियर फ्रूट, अच्छा वो सॉरी वो ना लिखने में प्रॉब्लम, ये लो 1 मिनट, ये लो अब ठीक है, 1 पैकेट एक्स्ट्रा थी, मुझे एप्पल मिल चुका है इन रिटर्न जो मैं जाता था, ठीक है। ये होती है लिस्ट इनसाइड डिक्शनरीज, मतलब जब आपको एक की के कोरस्पोंडेंस मल्टीपल वैल्यूज देनी हो, तो आप वहाँ पे लिस्ट पास कर दो, ठीक है, जो सी मर्जी सेलेक्ट कर लो। लूप में भी ये सेम टू सेम जैसे ऊपर की है वैसे का वैसे ही है, कुछ भी कख भी फर्क नहीं है, ठीक है। ये हो गया, अब लास्ट टॉपिक स्टडी करते हैं, जिसके अंदर लिखा हुआ है डिक्शनरीज इन साइड डिक्शनरीज। उससे पहले मैं इसको चार्जिंग में लगा लूँ,
मैं वीडियो को थोड़ा सा स्टॉप कर देता हूँ ताकि चार्जिंग भी लगा लूँ लैपटॉप, उसके बाद उसको स्टार्ट। तो जी लास्ट टॉपिक जो था वो डिक्शनरीज इन साइड डिक्शनरीज, मतलब एक डिक्शनरी का सोनी जो उसकी वैल्यू, उसमें आप डिक्शनरी पास कर सकते हो कि नहीं, ये चीज़ है। मैं तो सोच रहा हूँ इसे कॉपी कर लूँ, बहुत दिल कर रहा है इसे कॉपी कर लूँ यार। यार दोबारा लिखना पड़ना है, थोड़ा सा कॉपी कर लेना जल्दी हो जाएगा, वीडियो भी शॉर्ट हो जाएगी, बस ये सारी कहानी खुद लिखना चाहिए था। चलो कोई नहीं, कॉपी कर लेते हैं। आप लोग तो इतने मचोर हो गई हो, आपको जल्दी समझा दे, ठीक है। अब जहाँ पे लिस्ट पास की है उसकी जगह क्या करोगे आप यहाँ पे डिक्शनरी पास कर दो, ठीक है। और मैं इसकी वैल्यू भी सेट कर लेता हूँ, और मैं कहता हूँ जी जो फ्रूट हैं उनकी तादाद भी साथ लिखनी है, और जो मैं कहता हूँ जो ऑरेंज हैं वो 34 34 है, ठीक है, और जो एप्पल हैं वो हैं जी 12, एंड जो बनाना है वो हैं जी 3 या 5 कर लो, ठीक है। ये डिक्शनरी के अंदर एक इनसाइड सब डिक्शनरी कह लो आप लोग, ये नेस्टेड डिक्शनरी भी, हाँ नेस्टेड डिक्शनरी कह सकते हो यार, नेस्टेड होता है कि एक चीज़ के अंदर दूसरी चीज़, ठीक है, वैसे ये कह भी सकते हो, ठीक है। वैसे मैंने कभी सुना तो नहीं है, कह लो कोई नहीं, खैर कंसेप्ट समझना चाहिए आपको, चीज़ों का फ्लो और कंसेप्ट ये होती है कैसे हैं, ठीक है। एक सब्जेक्ट है डाटा स्ट्रक्चर्स का, वो पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। उसके अंदर लिंक लिस्ट वगैरह सारी कहानी जो हमने पढ़ी थी वही है, वो भी अगर टाइम मिला ना तो उसका पूरा अलग से कोर्स बनाएंगे, वो ज़रूर पढ़ेंगे डाटा स्ट्रक्चर, वो आपके कंसेप्ट इतने क्लियर करेगा ना। अब ये डिक्शनरी कैसे वर्क करती है, ठीक है, स्टैक क्या होता है, क्यू क्या होती है, मतलब आपका प्रोग्राम बैकएंड पे कैसे वर्क करता है, वो डाटा स्ट्रक्चर्स होते हैं वो पढ़ेंगे अगर टाइम मिला तो। अच्छा जी अब इसके अंदर क्या है जी, अब मैं चाहता हूँ कि जो ये फ्रूट मैं एक्सेस करना है वो मुझे एक डिक्शनरी रिटर्न करेगा, मैं वेरिएबल इसलिए चेंज कर देता हूँ ताकि आप लोग समझने में आसानी हो। अब एक बड़ा प्यारा सा एरर, अगर यही कोड रन करूँ ना तो एक एरर आएगा, वो क्या एरर आएगा जनाब वाला, कि ये कि डिक्शनरी की वैल्यू होती है ना वो इंडेक्सिंग के जरिए एक्सेस नहीं करते, की पास करनी पड़ती है। मैं की पास कर देता हूँ, मुझे एप्पल चाहिए तो APPLE एप्पल, तो यहाँ पे क्या है मुझे 24 प्रिंट 12 प्रिंट कर देगा, उसकी वैल्यू 12 है, ठीक है। यार सेम टू सेम वही कंसेप्ट है, फ्लो दे आपने देखा सबका, तीनों का फ्लो सेम है। अब मैटर नहीं करता कि वहाँ पे डिक्शनरी हो, की हो, या कुछ भी हो, डिक्शनरी है, लिस्ट है, या फिर भी डिक्शनरी है, वो चीज़ें मैटर नहीं करती। एक का फ्लो समझ इसको लग गया, उसको सबके ही लग गया। अब इसको चेक करते हैं सेम टू सेम फ्लो कैसे है, उसकी जगह मैंने डिक्शनरी पास कर दी है, जब मैंने उस वैल्यू को एक्सेस किया है, ठीक है, तो मुझे वहाँ से क्या रिटर्न की है उसने डिक्शनरी, तो मैंने उस डिक्शनरी के कोरस्पॉन्डिंग उसकी डिक्शनरी के अंदर की वैल्यू की पास की है, और उसकी के कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू कैट कर ली है, ठीक है जी। अच्छा ये क्यों यूज़ करते हैं डिक्शनरीज के अंदर, डिक्शनरीज आप चाहते हो कि मल्टीपल चीज़ों को एक जगह कंबाइन कर दो, फॉर एग्जाम्पल आप किसके रिकॉर्ड बना रहे हो स्टूडेंट का, अब आप मल्टीपल टाइम्स तो डिक्शनरी क्लियर नहीं ना करोगे, मतलब फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक स्टूडेंट डिक्शनरी है, ठीक है, उसके अंदर कितनी चीज़ें हैं स्टूडेंट्स की, ठीक है, आपका तो नेम इसका क्या है, एज क्या है, रोल नंबर क्या है, मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर उसके दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं मोबाइल नंबर, तो क्या है जी मल्टीपल कर देते हैं ना, तो फिर क्या आप उसकी जगह लिस्ट पास कर लो, बेटर है डिक्शनरी पास, वैसे वहाँ पे बेटर तो लिस्ट ही है कि लिस्ट पास कर दो कि भाई इसके हैं, ठीक है, या फिर आप कुछ और कह लो कि स्टूडेंट्स का क्या ऐसा हो सकता है कि मतलब आप क्या कह सकते हो इसके अंदर स्टूडेंट का, आप कहते हो जी क्या कहोगे यार, अब तो कुछ जहन में भी नहीं आ रहा, रात का भी हो गया अच्छा, आप कह लो कि स्टूडेंट जो है उसका ड्रेसिंग कर लो स्टूडेंट की, हाँ ड्रेसिंग कर लो, ड्रेसिंग आ सकती है इसके अंदर, आप लिखते हो यहाँ पे ड्रेसिंग, फिर लिखते हो आप लिखो यहाँ पे क्लोथ्स या ड्रेसिंग, कितने उसके पास कपड़े हैं स्टूडेंट के पास, ठीक है, या कितने उसके मंथ में यूज़ करने हैं, फ़र्ज़ करो तो यहाँ लिख दो कि ये जो शर्ट है उसने कितनी बार पहननी है, इसके लिए डिक्शनरी ही यूज़ होगी, लिस्ट यूज़ नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि लिस्ट के अंदर ये होता है कि पता नहीं होता कि कौन सी वैल्यू किसके लिए है, डिक्शनरी के अंदर ये होता है कि पता होता है यार ये वैल्यू इस चीज़ के लिए स्पेसिफिक है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप कहते हो कि यार मुझे एक मेरे पास क्यू बनी हुई है, या स्टैक क्यू छोड़ो यार, एक लाइन लगी है आपके पास, ठीक है, आप कहते हो जनाबे वाला मुझे इंडेक्स नंबर 4 वाला बंदा जो है उसे मेरे पास बुला के लाओ, उसकी मैंने फ़ी जो है उसकी फ़ी जमा नहीं हुई, मैंने चेक करनी है, ठीक है, तो आप जाते हो जो इंडेक्स नंबर 4 यानी कि इंडेक्स नंबर 4 0 स्टार्ट करे ना, 5 जो 5 जो बंदा खड़ा है लाइन के अंदर 5 नंबर पे उसको बुला लाते हो, ठीक है। अब वो कहते हैं यार मैंने आपको बोला था इंडेक्स 4 पे जाओ, ठीक हो गया, अगर तो नॉन टेक्निकल पर्सन हुआ
तो जनाबे वाला चौथे बंदे को बुला के लाएगा इंस्टेड ऑफ पांचवें के, ठीक है। तो और उसने बुला लाया, ठीक है। तो वो कहता है ये तो बंदा ही नहीं है जिसने एडमिनिस्ट्रेटर ने आपको बोला था कि आप बुला के लाओ उसे। वो कहता है ये तो बंदा ही नहीं, इसकी तो फील्ड हुई हुई है, ठीक है। तो क्या है, अभी रोला बढ़ गया, ठीक है। अभी इंडेक्सिंग में ये मसला होता है कि इंसान जो चीज़ चाहता है बाज़ दफ़ा तो मिल जाती है, बाज़ दफ़ा इंसान में थोड़ा कन्फ्यूज होता है पर मिल जाती है। पर डिक्शनरी के अंदर ये चीज़ होती है, आप स्पेसिफिक का नेम बताते हो, जाओ अली को लेके आओ, अली वल जो भी है उसका मतलब, अली सुफियान जो भी है, कि यार अली सुफियान को लेके आओ, रोल नंबर इतना है, जाओ ले आओ, क्लास ये है वगैरह वगैरह, ये डिक्शनरीज के अंदर होता है स्पेसिफिक। तो डिक्शनरीज इसलिए लिस्ट से बेटर है, पर मोस्टली लोग लिस्ट यूज़ करते हैं। डिक्शनरी से डेटा स्ट्रक्चर है, वो भी डेटा स्ट्रक्चर है, ये इसलिए यूज़ करते हैं जब चीज़ों को एक जगह रखना हो, ठीक है। आपने सी प्लस में क्लासेस का कंसेप्ट तो पढ़ा होगा ना, ऑब्जेक्ट्स क्लासेस का, ये उसको फिलफिल भी कर सकता है, पर उसके लिए चाहिए हमें ऑब्जेक्ट्स ही, वो बना लेंगे। अब ये भी इसके अगर डेटा टाइप चेक करूँ ना मैं, इसकी इसकी डी की न्यू डिक्ट की डेटा टाइप को चेक कर लेते हैं, फ़र्ज़ करो वो मुझे एक चीज़ कहेगा, टाइप लिखता हूँ, टाइप डेटा टाइप चेक करने के लिए आप टाइप लिखो, टाइप एंड न्यू डिक्ट लिखो। अब वो मुझे क्या कहेगा, आप गौर ये देखिएगा, मैं ऐसे स्क्रॉल डाउन कर लेता हूँ। क्लास डिक्ट मतलब ये डिक्शनरी क्लास का ऑब्जेक्ट है, ठीक है, पाइथन एक ऑब्जेक्ट यूनिटी लैंग्वेज में कोई शक वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये क्या है जी नवे वाला, ये उसमें भी फॉल कर लेता है, ये जो कंसेप्ट है डिक्शनरीज का, ठीक है। मतलब आप डिफरेंट चीज़ों, एक चीज़ के रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो आप इकट्ठी एक जगह कर दो, ठीक है, तो आगे आपको ढूंढने में आसानी हो। डिक्शनरीज वैसे इसको फुलफिल करते हैं, कोई गलत बात नहीं है, ठीक है ना, ये डिक्शनरी का कंसेप्ट था। अच्छा जी, अब इसका उसमें लूप में चेक करने, वैसे ऊपर वाला ही है, उसे उसी कोड को कॉपी कर लेते हैं, जो सबसे ऊपर मैंने फोर का लिखा होगा, फोर का कहाँ पर लिख दिया मैंने, ये लिखा हुआ है। अब जी अच्छा जी, आप इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट करता हूँ, फोर लिस्ट आई इन लिस्ट था, अब मैं लिख देता हूँ जनाब वाला क्या नाम था, डी था, डी लिख देता हूँ, ठीक है, और इसे अनकमेंट करता हूँ। अच्छा जी, यूज़र से कहता हूँ भाई वो की का नेम बताओ जो आप एक्सेस करना चाहते हो, ठीक है। अब आई के अंदर क्या आएगा जनाबे वाला, अब यह देखो इसके अंदर वेरिएबल भी हैं, सिंपल की वाली पेयर्स भी हैं और डिक्शनरीज भी है। अब क्या होगा अगर तो आप इसे रन टाइम पे यूज़ कर रहे हो, आप यहाँ पे एक कंसेप्ट लगा लो, इफ़ टाइप ऑफ आई इज इक्वल टू str string, तो क्या करे। मैं इसको भी रिमूव कर देता हूँ, यार दूसरी लैंग्वेज में कोडिंग करनी पड़ती है तो ये आदत सी बन चुकी है कि इसको कैसे करना है। तो तब क्या करे, मैं लिख देता हूँ पास, अभी लिख देता हूँ वक्ती तौर पे कुछ ना करे समझाने के लिए, ठीक है। तो एल्स इफ और ये उठाता हूँ कॉपी। अच्छा जी, अब क्या करे, और यहाँ पे लिख देता हूँ डिक्ट, क्योंकि वो एक कीवर्ड भी है। हाँ एक चीज़ तो भूल ही गया, डिक्ट क्योंकि डिक्शनरी क्लास होती है, ठीक है। तो ये लो जी, अब प्रोग्राम टर्मिनेट जल्दी नहीं होगा। मैं कहता हूँ डी के अंदर जाओ, डी के अंदर फर्स्ट पे क्या पड़ा हुआ है, मेरे पास की वैल्यू पे है जिसकी जो डेटा टाइप है स्ट्रिंग है, अगर तो उसकी आई के अंदर जो आता है की आती है हमारे पास, ठीक है, यहाँ पे वैल्यूज़ करो, ठीक है, या फिर आप ये कर लो, यहाँ पे करो के और वी की वैल्यूज़, और यहाँ पे आइटम्स करो, मोर वैल्यूएबल प्रोग्राम का ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और आप कहता हूँ कि अच्छा जी वो तो जो होगी जनाबे वाला वो तो की होगी ना, वो सबकी स्ट्रिंग ही होगी, ये नेम फ्रूट और एज जो है ये तो स्ट्रिंग ही है। अब वैल्यू चेक करनी है ना, मैं कहता हूँ कि टाइप ऑफ आई वी कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू आएगी वी के अंदर। अच्छा जी, वो करेगा क्या, अगर तो वैल्यू उसकी स्ट्रिंग है, ठीक है, तो तब क्या प्रिंट करे, वो कुछ भी आप प्रिंट करवा लो। मैं कहता हूँ ये प्रिंट कर दे कि क्या प्रिंट करवाऊँ यहाँ से, द वैल्यू इज स्ट्रिंग, सिंपल। अब मुझे कुछ जेन में नहीं आ रहा, कुछ स्पेसिफिक हूँ, द वैल्यू इज स्ट्रिंग, RING स्ट्रिंग, ठीक है। और अगर तो ये अच्छा, अगर तो ये डिक्शनरी है तो कह रही द वैल्यू इज डिक्शनरी, ये बल्कि अगर डिक्शनरी है तो ये काम कर दे, उससे यूजर से की पूछे जो उसने एक्सेस करनी है, और आई जो है वो क्योंकि एक डिक्शनरी होगी फिर रिटर्न करेगा, ठीक है, डिक्शनरी यहाँ पे आई नहीं आएगा सॉरी, फिर यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे के लिखो की, बल्कि यहाँ पे के भी नहीं आएगा,
अब यहाँ पे क्या आएगा, वो क्या रिटर्न करेगा? अच्छा, अब यहाँ पे वो क्या रिटर्न करेगा? अगर आपने उस डिक्शनरी को एक्सेस करना है तो वो उस डिक्शनरी का आपको की वैल्यू पेयर दे देगा, ये वैल्यू, ठीक है, ये पूरी की पूरी इसके की और वैल्यू आपको दे देगा, ठीक है। अब क्या है, आपको फिर ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं है सर्च करने की, कैसे सर्च करना है, क्योंकि आप खुद ही आप इसे ढूंढ रहे थे ना, मिल जाए, ठीक है। यहाँ पे क्या करो कि अगर की नेम जो है, इसको एक और तरीके से कर लेते हैं, की नेम इज इक्वल टू के, की से अगर मिल जाता है तो आप क्या करो, आप कर दो, एक मिनट यार, प्रिंट के अंदर ऐसे नहीं होता था, प्रिंट कर दो की मैच, अब बैड पक्का आना है, जे मैच नहीं यार, की मैच, अच्छा अब बैड तो पक्का आना है, ठीक है। अब तो आप लोगों एक लूप चीज़ दिखाता हूँ, बड़ा मज़ा आएगा यार। अच्छा जी, कहाँ पे मसला है, अब रन करके देखते हैं क्या मसला है। आई गैर टाइप ऑफ इजिकल स्ट्रिंग, ये लो जी, यहाँ पर डबल आएगा और यहाँ पे भी डबल आएगा, ठीक है। अच्छा जी, फर्स्ट में लिखा था वैल्यू इज स्ट्रिंग, फ्लो चेक करो, बेसिक मकसद ही फ्लो का है। उसने इसके अंदर से लूप चला, की वैल्यू आ गई, उसने चेक किया फर्स्ट पे, जो वेरी फर्स्ट था आपका ये वाला फर्स्ट डिक्शनरी थी, डिक्शनरी का की वैल्यू पेयर था वो स्ट्रिंग था, तो उसने क्या लिखी जी, इस कंडीशन को चला दिया और ये प्रिंट कर दिया, और नीचे तक गया ही नहीं, क्योंकि उसकी इफ एल्स का मतलब ये होता है, अगर एक चल चुकी है तो बाकी को छोड़ देता है, इफ चल गई है बाकी उसने एल्स इफ जो भी लिखा छोड़ देना, अगर इफ नहीं चली एल्स इफ चलाना है, फिर एल्स इफ चलाना है, ये इसी तरह होता है, ठीक है। उसे जब उसकी कंडीशन सेटिस्फाई होती है वो बाकी छोड़ देता है, वो कहता काम कम्प्लीट हो गया, थोड़ा सा काम छोड़ गया लो, वैसे वैसे अच्छा भी है। अच्छा अब ये प्रिंट होकर सेकंड पे क्या है, अब उसने टाइप चेक किया कि जो ये वाली चीज़ है फ्रूट, इसकी जो वैल्यू, उसकी रिटर्न टाइप क्या है, सॉरी रिटर्न है, वो डेटा टाइप क्या है, क्योंकि डिक्शनरी है, तो उसने मुझे क्या क्वेश्चन किया है, उसने कहा जी कि एंटर की नेम टू एक्सेस इट्स वैल्यू, मैं लिख देता हूँ जनाबे वाला, मेरे पास क्या है जी, की नेम क्या है, ऑरेंज लिख देता हूँ, ORANG जी, ऑरेंज। अब मुझे क्या कहता है जी, उसने कुछ भी प्रिंट नहीं किया और टू लूप टर्मिनेट कर गया, क्यों नहीं किया, इफ की नेम जो कि क्या था, ऑरेंज इज इक्वल टू की, भाई अब जो आपके पास की है वो क्या है, फ्रूट है, कभी भी मैच नहीं होगा, आप यहाँ पे वैल्यू लिखो और यहाँ पे वी लिखो, अब मैच करेगा वो, क्योंकि वो वैल्यू के अंदर जो आ रही की नेम है ये वाली, ये की नेम, ये वैल्यू नेम है यार। फ्लो जो है बड़ा दिमाग ख़राब कर देता है बंदे का, फ्लो से ही समझ आता है उसके ऊपर, ORANG आ गया है, वेरी गुड, की नेम इज़ नॉट डिफाइंड। अच्छा जी यहाँ पे भी करो यार, फ्लो का समझना सही मज़ा आता है वाइट बोर्ड पे या रजिस्टर पे, मैं लिख देता हूँ ORANG ऑरेंज, उसने मुझे फिर भी कुछ रिपीट नहीं किया। अच्छा जी अभी वी के अंदर क्या है जनाब वाला, डिक्शनरी पूरी की पूरी एक डिक्शनरी है, वी के अंदर पूरी पूरी एक वी के अंदर पूरी पूरी एक डिक्शनरी है, नहीं यार डिक्शनरी, हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, वी के अंदर डिक्शनरी है पूरी की पूरी। अब क्या आप इसके अंदर कंडीशन मैंने लगाई थी, तो आप इसके अंदर कोई भी वैल्यू एक्सेस कर सकते हो, वैल्यू नेम इज इक्वल टू वी ऑफ, और यहाँ पे आप लिख दो ऑरेंज पास कर देता हूँ, ऑरेंज लिख देता हूँ और यहाँ पे चेंज कर देता हूँ, वैल्यू नेम आपके पास ऑरेंज था तो मैं कहता हूँ वी ऑफ वी डॉट की आएगा, क्योंकि उसका डिक्शनरी उसका मेथड है कीज, और वैल्यू नेम इन कर देता हूँ वी डॉट कीज, एंड अब क्या करें की मैच कर दे। एक्चुअली मैं लिखता हूँ ORANGE, ये क्या लिख दिया, स्पेलिंग तो ठीक लिख दो, ORANGE पे क्या लिख दिया, मैं इसको रन करता हूँ ORANGE, उसने लिखा की मैच, ठीक है। अब प्रोग्राम का फ्लो समझो, कंफ्यूज कर देते हो यार आप भी, एक्चुअली बड़ी मुश्किल से राइट ढूंढ के लाया हूँ, ठीक है। डी एक डिक्शनरी थी जनाबे वाला, उसके अंदर ये तीन चीज़ें थी, फर्स्ट छोड़ो, सेकंड जो थी उसकी, जो सेकंड जो की थी उसकी वैल्यू एक डिक्शनरी थी, ठीक है,
मैंने क्या किया, की वैल्यू पे यहाँ पे के अंदर की आएगी इस डिक्शनरी की, और बाकी बाकी वी के अंदर वैल्यूज़ आएंगे, ठीक है। आइटम्स लगाया तो उसने मुझे की और वैल्यू दोनों चीज़ें दे दी, ठीक है। मैंने कहा टाइप ऑफ वी, अगर जो फर्स्ट की वैल्यू पे अगर उसकी जो वैल्यू हो, ठीक है, जैसे अली है, नेम क्या अली, अगर वो स्ट्रिंग हो तो ये प्रिंट कर दे, कर दिया। नेक्स्ट क्या किया उसने, अब अगर जो नेक्स्ट की अगर उसकी वैल्यू डिक्शनरी टाइप की है तो क्या करें जनाब, यूजर से एक वैल्यू ले के आप उस डिक्शनरी के अंदर कौन सी वैल्यू चेक करना चाहते हो कि उसके अंदर है या नहीं है। आप चेक करना चाहते हो कि ओरिजिन उस डिक्शनरी के अंदर एज अ की है या नहीं, अगर ये चेक करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, वैल्यू चेक करना चाहते हो ये भी कर सकते हो, तो मसला नहीं है। मैं यूज़र से पूछा कि भाई मुझे आप वैल्यू बताओ कौन सा चेक करना चाहते हो, कि उस डिक्शनरी के जो है डिक्शनरी है हमारी कोरस्पॉन्डिंग टू कीज़, की फ्रूट के जो अगेंस्ट जो डिक्शनरी है उसके अंदर ये वैल्यू है या नहीं है, मैं ये चेक करना चाहता हूँ। तो क्या करते हैं, वैल्यू में देते हैं इन वी डॉट कीज़, वी क्या है यहाँ पर, वी को प्रिंट कराएं, ये वाली डिक्शनरी है पूरी की पूरी, वी ये है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या चेक करने का तरीका क्या है, वैल्यू नेम इन वी डॉट कीज़ जो कि ऑरेंज एप्पल बनाना, इनमें से ऑरेंज एप्पल बनाना ये इस डिक्शनरी की कीज़ हैं। वो कहता है जो यूज़र वैल्यू एंटर कर रहा है क्या वो इसके अंदर इन कीज़ के अंदर है, अगर है तो प्रिंट कर दे कि मैच, अदरवाइज नहीं करे। ये सिंपल सा प्रोग्राम का फ्लो था, तो उसको मुझे लगता है आपको समझ आ चुकी होगी, बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सिंपल सी बात है यार, अगर तो सबसे पहले चेक करें कि यार आपके पास एक डिक्शनरी से कितने की वैल्यू पेयर हैं, मैं कह रहा हूँ 3 की वैल्यूज पेयर हैं, मैं कह रहा हूँ जो जितने भी की वैल्यूज पेयर हैं, अगर किसी भी की वैल्यू स्ट्रिंग है तो ये प्रिंट कर दे, अगर डिक्शनरी है तो ये प्रिंट कर दे, अगर जिस की वैल्यू जो है डिक्शनरी है, ठीक है, तो वो क्या करे जी उसके अंदर, मैं कहता हूँ यूज़र से वो वैल्यू ले, ठीक है, जो कि यूज़र उसे बताए कि आप कौन सी की चेक करना चाहते हो, कि इस आपकी जो की के अंदर वैल्यू थी वो है कि नहीं है। यार कंफ्यूज हो जा रहे हो आप लोग, कैसे सिंपल बताऊँ, कैसे सिंपल बताऊँ। अच्छा जी, इसको रन करते हैं 1 मिनट, पेंटिंग पे शायद आप लोगों को समझ आ जाए। ठीक है जी, अब करके देखते हैं इसको, मैं कलर कर देता हूँ। कलर कैसे करते हैं यार, हमारी बड़े तो कलर भी गायब हो गए। अच्छा ये एक आपके पास डिक्शनरी है, ये क्या, अच्छा अब सही है, कुछ नज़र भी तो आए भाई, आराम से, ये डिक्शनरी है जी। अच्छा इसके अंदर आपके पास 3 चीज़ें हैं, एक है आपके पास ये डिक्शनरी है, इसके अंदर सबसे पहले आपके पास था नेम, अच्छा कलर चेंज करना पड़ा, अब क्या मसला है, नेम, अच्छा जी इसकी वैल्यू क्या है, इसकी वैल्यू है जनाबे वाला, क्या वैल्यू है, अली रख देता हूँ, ठीक है। और नीचे एक डिक्शनरी है आपके पास, ये डिक्शनरी की वैल्यूज लिख रहा हूँ, ठीक है, तो मैं इसे कॉपी कर, यहाँ पे मैं एक और बनाता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ नेम था, यहाँ पे जो सेकंड दो वैल्यूज कर लेते हैं, सेकंड जो है वो कर लेते हैं जनाबे वाला फ्रूट, समझ चलाने तो मैंने कोई नहीं आता, ये भी फ्रूट के अंदर क्या है जी, ऑरेंज फ्रूट के अंदर एक सब डिक्शनरी है, और उससे मैं क्या करता हूँ, 1 मिनट थोड़ा सा समझाने का तरीका चेंज करते हैं, और इसको ये ग्रैंड कैसे होगा, डब्बा कैसे बनेगा, अच्छा अब डिक्शनरी डब्बा कैसे बना है, अच्छा ये और ये डब्बा ये बना हुआ है फ्रूट जो है, और तुझे क्या मसला है अब, अच्छा ये लो शुक्र है वो चीज़ तो बनी, फ्रूट जो है इसकी जो वैल्यू है वो भी एक क्या है डिक्शनरी है, वो क्या है जी एक डिक्शनरी है, ठीक है। अब इस डिक्शनरी के कुछ अपने भी की वैल्यूज पेयर होंगे, जारी सी बात है, तो सबसे पहले जो इसका की वैल्यू पेयर होगा ना,
छोड़ो यार से इसे कर लेते हैं, नहीं इसे ही करते हैं। अच्छा जो पहला होगा इसका की वैल्यू पेयर वो मैं रख लेता हूँ जनाबे वाला। ओ भाई थोड़ा सा हमारा ख्याल कर ले। अच्छा जी मैं कहता हूँ जो इस डिक्शनरी की वैल्यू है ना जनाबे वाला वो सबसे पहले क्या होगी, मैं कहता हूँ जी ऑरेंज। अब तो रंगों का क्या मसला हो गया। ओ आर ए एन जी ऑरेंज। इसकी क्या वैल्यू है जी, मैं कहता हूँ इसकी वैल्यूज है 23। एंड सेकंड मेरे पास जो डिक्शनरी का एलिमेंट है उसकी वैल्यू है जनाबे वाला एप्पल कर लेते हैं यार समझने के लिए, ठीक है। एप्पल की वैल्यू है 34। अब इसके वो छोटे करते हैं, क्या नाम है इसका, साइज कितना बड़ा गया हुआ, 20 नहीं जो बढ़ा लेते हैं 26, 36 कर लेते हैं। अच्छा जी ठीक है जी, ये इस डिक्शनरी के अंदर दो वैल्यूज़ हैं, ठीक है। ये फ्रूट जो था ये की थी किस डिक्शनरी की मैं बताता हूँ। अच्छा इधर से एक डब्बा बना लेते हैं और। अच्छा जी ये जो है अब इसे क्या करूँ, ये क्या हेलो, अब ठीक है अब तो बड़ी अच्छी अच्छी बातें नज़र आ रही हैं यार। ये एक मेरे पास जो ये वाली चीज़ है ये भी एक डिक्शनरी है। अच्छा आज समझ से ही आई किसी को, ये एक डिक्शनरी है जनाबे वाला। इस डिक्शनरी के जो फर्स्ट एलिमेंट ये था इसकी फर्स्ट की वैल्यू पेयर की वैल्यू पेयर, और ये था इसका सेकंड की वैल्यू पेयर ये वाला, और ये था फर्स्ट। मैं अभी इसकी इंडेक्सिंग की बात नहीं कर रहा, अगर इंडेक्सिंग की बात करें तो ये 0 है और ये वाला जो है 1 है। अरे यार ये क्या रोल है, अच्छा यार इसको कंट्रोल जी कर लेते हैं। ये लो एम ही जा रहे हो, ये 1 है जी, ये 1 है जी, और ये वाला जो इसकी ये 0 है, ठीक है। अब 1 इंडेक्स के ऊपर क्या है जी, एक ये वाली जो की है ना इसके कोरस्पेंडिंग मुझे एक पूरी पूरी डिक्शनरी है। अब उस डिक्शनरी की अपनी की वैल्यू पेयर्स हैं, एक की ये है एक की ये है, ठीक है। और इसकी एक ओरिजिन की वैल्यू 23 है, और जो है ओरिजिन वैल्यू जो है 23 है एंड एप्पल वैल्यू 34 है, ठीक हो गया। अब क्या है जी मैं चाहता हूँ कि मैं लिखूँ डिक्शनरी 1, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ये डिक्शनरी 1 है और ये डिक्शनरी 2 है। मैं लिखता हूँ डिक्शनरी 1 और यहाँ पे आता हूँ उसकी वैल्यू पास करता हूँ फ्रूट, और यह मैं इसके अंदर लिखता हूँ जाके जल्दी से समझ कंप्लीट हो। अब इसका कोड क्या है मैं लिखता हूँ जनाबे वाला, मैं लिखता हूँ डिक्शनरी 1 के अंदर जाओ। रंग दी जी कलर भी ना क्या यार अजीब चीज़ है। डिक्शनरी 1 उसके अंदर क्या, मैं मेरी की क्या है फ्रूट, फ्रूट FRUIT फ्रूट। अब मुझे क्या मिलेगा, ये पूरी की पूरी चीज़ मिल जाएगी ये वाली, ये सारी की सारी मिल जाएगी। यार एक मिनट रुक जा, ये देखो सिलेक्ट कैसे करते हैं, सिलेक्ट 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 वाला टूल ही कोई नहीं, ये सिलेक्ट है। ये मुझे जब लिखूँगा फ्रूट तो मुझे सिर्फ यही चीज़ें मिलेगी, ठीक हो गया, ये मुझे मिल जाएगी। उसके बाद अब मैं करूँगा क्या इसके अंदर, अब ये चीज़ मुझे मिल गई, उसके बाद मैं लिखता हूँ जनाबे वाला कि इसको मैं साइन कर लेता हूँ। मैं कहता हूँ एक्स इज इक्वल टू डिक्ट ऑफ एंड फ्रूट्स फ्रूट्स। अब मुझे ये वाली चीज़ मिल गई, फ्रूट की जो वैल्यू थी वो मुझे मिल गई, अब वो एक्स के अंदर आ गया। अब एक्स क्या है, एक डिक्शनरी है। अब एक्स की वैल्यू कैसे एक्सेस करनी है, सिंपल तरीका है, आप लिखो एक्स ऑफ कौन सी वैल्यू एक्सेस करनी है। मैं लिखता हूँ ऑरेंज, मैं लिखता हूँ ओ आर, सॉरी इसके अंदर लिखनी है। अब मुझे क्या प्रिंट होगा, वो
या अगर यहाँ पे मैं लिखूँ प्रिंट, तो मुझे प्रिंट क्या करेगा, क्या करना चाहिए, 23 प्रिंट कर देगा वो, ठीक है। ये है डिक्शनरीज इन साइड डिक्शनरीज, ठीक है। मेरी तो बड़ी आपको इसकी समझ आई होगी, अरे मुझे इतना खास पेंडिंग वेंडिंग आती नहीं है, ठीक है। ये इतना सा सारे ये वाला टॉपिक उम्मीद है आपको समझ आएगी। ये वाली ऑरेंज की वैल्यू एक्सेस करने के लिए हमें ये कोड लिखना पड़ना है, ये वाला, ठीक है। क्या मसला है तुझे, ये है सिलेक्ट टूल रेक्टेंगुलर। अच्छा, आपको ये टूल कोड लिखना पड़ना है अगर आपने ऑरेंज के अंदर फ्रूट्स के अंदर जाके ये ऑरेंज की वैल्यू सिलेक्ट करनी है, ठीक है। तो ये कोड है जो उसका सिंपल फ्लो की समझ लगी है। आज तो काफ़ी ड्राइंग मेहनत करनी पड़ेगी, फर्स्ट टाइम 3 महीने की है ड्राइंग पे, ठीक है। तो ये इसका फ्लो समझ लगी है कैसे इसको यूज़ करना है, बाकी सब कुछ आपका ही, लोगों को मसला नहीं है, ठीक है। आज के लिए सिर्फ इतना ही, ठीक है। बाकी ये प्रोग्राम सेम टू सेम वही है, इसको कमेंट करते हैं क्योंकि इसने यार बहुत सारे में खाया है, ठीक है। ओए हो जा कमेंट, सबको कर दो यार, ठीक है। आज के लिए इतना ही, ठीक है। दुआ में याद रखिएगा, बाकी नेक्स्ट मिलते हैं, नेक्स्ट पढ़ेंगे स्ट्रिंग्स के मुतल्लिक, कल इंशाल्लाह मुलाकात होती है। तो दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़ जी।